कॉफी विद करण मिनाट प्लीज. इट्स लाइक अ गेम चल रहा है मानो मेरी जिंदगी में. चार धंधे चलाने पड़े. तो दिस माइट जस्ट बी द लास्ट ट्रैवल विद सर. Hi, what's up, guys? Welcome back to my channel. Welcome back to another episode of Hustle with Sa, where you and I we hustle together. It's been a while. बहुत time बाद मुलाकात हो रही है because मैं almost दो हफ्ते नहीं vlog करी थी. Today I went for Plum ka vanilla event and I did not vlog over there. Put a lot of Instagram stories, so should follow me on Instagram because इसके बाद भी हम travel with Sa कर रहे हैं तो a lot of things like on the spot आपको Instagram पे देखने मिलती है. But we've got Shalini in the house. Hello. Since a while and she's staying over today for the first yes. time in the year. I was not feeling well, so Sara offered ki tu aaja and take care of you, and she has been taking care of me, feeding me, taking care of my headache. I told her just bought me medicine also. Fir usne bola khana kha proper tab jaake headache kam hoga. So I have common migraine na, to yahan yahan mereko bahut dukh raha. Gaadi mein bhi sote sote aayi hu. Kitna so gayi marmai. I was worried because she slept in the cafe and then she slept in the car, passed out. I can't even tell you much better. If you have माइग्रेन का प्रॉब्लम ना तो यू अंडरस्टैंड कितना भयंकर सर्द है. एंड फ्रॉम माइग्रेन आई रिमेंबर कोकी लास्ट टाइम डिड नॉट चिल विद अस बिकॉज़ शी हैड माइग्रेन, बट टुडे वी आर टेकिंग हर टू मरीन ड्राइव. So yes, we are both going and we are wearing empaths. Yeah, because I did not have anything else comfy to wear. I was like, no. I'm wearing espresso yourself. What girl? Sobo girl. You're making people think that I live in Sobo and I love that. I wish. Fudge is nice and groomed. He's clean. Haan. Boy. He's saaf sundar ho gaya. Wo ekdam chamak gaya. What do you mean? He's always sundar. You're sundar boy, no? You're my sundar. Arey, the amount of times I touch your phone and think it's mine, where's mine? Quirky is gonna kill me. I've been telling her we are meeting her since. Cool aa gaya uska. Cool. Quirky had actually come for the Plum ka event only, so she's only here for 2 more days. Her friend has also come. And she is going to Marine Lines, I think, for the first time. Her friend, I don't know about her. But I offered, I was like, I will drive you all. Anyways, I have nothing to do. Nothing better to do at home, I would have said. Sir, but laugh. What does that mean? Sahi bola na maine. This is Marathi na, nahi. मेरी भी इतनी अच्छी नहीं है. ये हेलो अभी 10 मिनट पहले मेरे को बोली आती मेरे को. संपड़ला तमाप. No, I don't know that is Hindi. I don't know. Let's go. I feel like eating dessert. Oh, we can stop for dessert. Let's go. Are you taking pitta? Pitta kya hota hai? Paisa. In my issues. I have 10 rupees. Shalini ko 15 minute lagte flash on karne. Thoda sa confused ho gayi thi. We have the same phone. Par kar liya na maine? Yes. We're going to pick Quirky from her hotel. In the night, I love driving in Bombay, bro. Only in the night, it's a vibe to drive. I hate taking out the car in the day. Drive, and maybe Sakshi ko, Sakshi, you drive. I don't want to drive. Sara ne jo sikhaya hai Sakshi ko. Good job, bro. She knew basic, but she was not confident. फोक दे इंश्योरेंस है मेरे पास. मैंने ये नया चेंज लगवाया, डिक्की मेरा चेंज हुआ है. आई क्लेम द इंश्योरेंस फुल्ली. गुड. मैं तो मैं सो रही थी वहाँ पे पीछे. 82 किलोमीटर लेटर. क्या मरीन ड्राइव गाइस. इतना स्मॉग है गाइस. ट्राइडेंट भी धुंधला दिख रहा है. देखो इधर खड़े हैं हम, ट्राइडेंट धुंधला दिख रहा है. इट्स वेरी. तुम लोग मैं बोल रही हूँ दिल्ली से स्मॉग इधर भेजते हुए आए हो. I feel so bad that I'll come to Bombay in such bad weather. But what is the cure to this smog? Pani bhi nahi dikh raha hai malum hai. It's literally looking horrific, bro. Later that night. Next day. It's Thursday. It's not Impulse Day, but we are shooting for Impulse Coffees today. Aaj actually bahut kuch chal raha hai studio mein. There are 2-3 shoots of mine happening along with that. Impulse ke 2 shoot ho rahe hai because Impulse's new gift box is launching. I'm super excited for this one because last time jitne bhi humne dhakke khaye wo sabko abhi sudhar ke we've come out with a new gift box and this one is really really good. Main kuch zyada idhar bolungi nahi because I have made the full video for Impulse's channel aur jab tak ye vlog ja raha hai tab tak wo to aap log ne dekh liya.
दिया होगा, इट्स ऑलरेडी लाइव ऑन द वेबसाइट. करंटली शूटिंग इन द हॉल, वी गॉट तहा इन द हाउस एंड द होल इम्पल्स टीम. मोक्षा इज मिसिंग टुडे, शी हैज हर एग्जाम्स, बट हम सब है इधर फूल की बरसात करने के लिए रेडी. हम लोग आपके हाथों के लिए. अच्छा, मेरे हाथों के लिए कितने प्रेशियस. फुल दिवाली एनर्जी इज कमिंग ऑन आवर बॉक्स फुल ऑफ काफी सारा प्यार. दिस इज द ओनली टाइम सेंसिटिव शूट बिकॉज द सनलाइट ओवर यूर इज ब्यूटिफुल. कभी खुशी कभी गम वाइब क्रिएट कर रहे इसके साथ. दैट्स द एनर्जी. 1, 2, 3, 4. नहीं करो आप वन टेक में. अरे मुझे लगा कि बॉक्स हिल रहा है तो मैंने बोला बॉक्स चिपका दे. बॉक्स नहीं, फुल बॉक्स को चिपक रहा है. इट्स नॉट व्हाट वी ड्रीम्ड इट टू बी. इट्स नॉट. डू वन थिंग ना, वील पुट टैल्कम पाउडर थोड़ा सा तो इट विल डस्ट ऑफ इजीली. ओ माय, पुदर इज हियर. पुदर चटक देता है. डस्टिंग पुदर दिख रहा है था कैमरा पे. पाउडर फोकस में नहीं, बट देन व्हेन आई स्वाइप इज दिस गोइंग टू गो. वही तो मैं, पूरा तो नहीं जाएगा. लेट मी सी. इट गोस. व्हाट इफ वी पुट धर्मा का ओपनिंग सॉन्ग. लुक्स गुड. अभी वो आएगा. रुक, धन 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 धन. ये फाइनली गुड गिफ्ट बॉक्स. ऐसे आफ्टर द ट्रॉमा दिस इज धर्मा ब्लेसिंग. करण जोहर से ब्लेस अ गिफ्ट. कॉफी विद करण मिनाल. या प्लीज प्लीज सेंड. कभी खुशी कभी तू जू जू जू. अरे फजू शर्मा गिफ्ट. ये इज अ स्लो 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 ज्यादा टक कर गया है फूल. अपन दोनों स्लोली लगा लो ताकि वो गिरे. A few minutes later. Where are you? Go on inside. This is making noise. Where Nanu gone? A fish? Yeah. See, we are going Papa house. Tell him we are going. Are you, why are you hitting your head? Papa house? Close now. Beep, beep, beep. It is doing for so long. Ishu? You going Papa house, Ishu? Ishan, say you are going Papa house. My daddy's house. My daddy's house. Your daddy's house? Who's your daddy? Papa. What is your name? Papa's name? Surve. Surve. And what is his first name before Surve? Huh? Then he told me. Then he told you. What's your full name? Ishan. Ishan what? Ishan Surve. Ishan Surve. Where Faja gone? That is stamp. Stamp? From where you got? It was inside. I'm Faja took it from inside. Yeah, I removed. You removed? See this. Itni sari idli, itni bhook bhi nahi hai. Are Ishu man kichu? You poisa mange da. Will you give kiss? Don't give kiss for me. Don't give kiss. Who's this person? Teaching you all wrong, wrong. Yesterday you met her. No, who's this person? Sakshi man. क्या कुछ तो नाम लिया तेरा उसने रात को. Where is she gone? Who is this? समझ गए, वो देखो ही ढूंढ रहा है. अच्छी मर्सी. बाय बाय. गो. चुचु मैं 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 चुचु मै
तो और क्या बोलूं भाई, मस्त है मस्त। सब ये रील पे बोलने वाले। 7:47 को आप सोते हो सारा? God damn. Let's go. पहला मुद्दे था कल गई तो हम जा रहे केक काटने, उसके लिए आज वो कब से रुकी है उसको नहीं पता कि हम केक, उसको क्या पता है अभी एट दिस पॉइंट आई डोंट नो। हाँ केक आ गया, हम लोग यहाँ बहुत लेट हो गए एक्चुअली, चलो जाते हैं। लेट है सो बेसिकली विल कट फ्रेम। Happy birthday, dear Payal. Yay! Yes, Fudge, you have come for it. Really? You're the same age, Sarah. What do you mean? I don't even know. Wow, the people are so good. A few moments later. Done with work day and kind of glad ki meri puri to-do list nahi ho pai because we decided to change our full plan of action when it comes to the impulse ka shoot. Hum log ko festive gift box ka shoot karna hai and we had a different idea in mind because we usually always do like Christmas gift boxes, so we thought ki hum aisa karenge ki Christmas came early this year and pin it off from Christmas to like Indian festive, but Payal was like, this is not just a Indian festive gift box, we are keeping it as a gifting option generically, even for birthdays and for any special occasions for that matter, wedding season, shadi season, all of the season, because we are launching on Dashera. Yes, this is not Christmas appropriate, it's not particularly for Christmas because it's not limited edition this year. So humne sara jo last year humne galtiya ki thi usse hum seekh ke ye bar we have made a box which is more practical for the consumer as well as for the business. So humko ad bhi waisi banani hai, so we decided to do like a Diwali transition video, to kal hum wo execute karenge. I'll have to brief Taha on that because right now he's aligned on the concept we planned. Aise last minute changes होते रहते हैं, आई थिंक इट्स अ वेरी नॉर्मल थिंग फॉर कंसेप्ट्स टू चेंज लास्ट मिनट बिकॉज यू कीप कमिंग अप विद न्यू आइडियाज, ब्रेनस्टॉर्म, पीपल कीप थिंकिंग ओवर द आइडियाज दैट वर शेयर्ड एंड यू नो ऑलवेज न्यू आइडियाज आर वेलकम, सो वी डिस्कस दैट एज सून एज वी केम टू द स्टूडियो। दिस सम पीआर अनबॉक्सिंग और पायल का बर्थडे केक भी काटा। आई एम गोइंग टू मम्मीज हाउस फॉर डिनर बिकॉज मम्मी ने मस्त खाना बनाई है। इट्स फ्रांकास। व्हाट? फ्रांकास। कुछ भी अपना ही नाम दो। प्रोनाउंसिएशन बराबर नहीं है बट इट्स फ्रांकास। इट्स अ श्निट्ज़ल फ्राइड। श्निट्ज़ल इज फ्राइड चिकन। यू आर नॉट ईटिंग, यू आर वॉचिंग द सेम वीडियो ऑन योर फोन एंड ओवर हियर। पापा इज ऑब्सेस्ड विद माय वीडियोस आई मस्ट से। इट्स फ्रेंच। इट्स फ्रेंच। यस। ओके। The next day. It's Friday today and we are shooting finally for the gift box ka video. Abhi hum log ne transition reel socha, so we are trying to get that transition ka before done. Right now it is 1:00 in the afternoon. Taha of course came late, so everything. 12 ne 11 boli thi maine kal. Unhone kal 12 bhi aega chali gaya hai. Humne ko bolte the yaar. हमारे घर में ऑलरेडी शुरू हो गया है दिवाली का डेकोर करना। ये रख सकते ना, ये कंदिल तो दिवाली अप्रोप्रिएट है। कॉफी भी रहेगी, ग्रीन वाला हटा दो। सुंदर लग रहा है, ऐसे ही रखो आप प्लीज। ऑफिस इज दिवाली रेडी एकदम। स्क्रू मार दो बोला तू? टेप लगाना, निकलते रहो। तुम दोनों बस बैठ रहे हो, कुछ मत करो। आई डोंट नो इफ इट्स जस्ट मी बट टाइम इज पासिंग वे टू फास्ट, मेरे को रियलाइज भी नहीं हो रहा है और पलक झपका रहे, छींक मार रहे और टाइम जा रहा है। यार 20 तारीख है ऑलरेडी। मैं कल अपनी डायरी में, पर्सनल डायरी में लिख रही थी एंड आई मार्क्ड इट एज 18th October एंड बिफोर स्लीपिंग आई चेक द टाइम एंड डेट, इट्स 20th, इट्स नॉट 18th। आई एम लिविंग इन सम टाइम फंक कि इतना फास्ट टाइम जा रहा है और मुझे पता ही नहीं चल रहा है कहाँ जा रहा है। इसीलिए मैंने आज सुबह उठ के मेरी दिवाली की सीरीज कैंसिल कर दी। वी वर एक्चुअली गोइंग टू गो टू जोधपुर एंड शूट फॉर दिवाली। वी हैड अ स्टे, एवरीथिंग प्लान्ड, सब कुछ। मैं फ्लाइट्स करने वाली थी कल रात को, बट पता नहीं मुझे ऐसा लग रहा है इतना फास्ट टाइम जा रहा है कि आई एम नॉट एबल टू प्रोसेस द कॉन्टेंट आई एम क्रिएटिंग। इतना सुंदर कॉन्टेंट बना के खुद जब एंजॉय नहीं कर रहे हो, देख नहीं रहे हो, मजे नहीं उठा रहे हो, तो क्या फायदा इतना सारा कॉन्टेंट बना। दैट्स व्हाई आई फील लाइक लास्ट 3 months ऑफ द ईयर आई वॉन्ट टू गो स्लो। आई एम नॉट डूइंग व्लॉगमास ऑल्सो दिस ईयर, देयर इज नो बैक टू बैक अपलोड्स इन December. I want to have a Christmas that I enjoy. Christmas is my favorite festival ever. और मैं अच्छे से अपना घर डेकोरेट करूंगी. You know, I will enjoy Christmas rather than just fast breezing through Christmas also. फिर New Year आ जाएगा, फिर मेरा बर्थडे आ जाएगा. Just every event just keeps coming fast. I don't wanna do my makeup. I wanna first eat my food. पता है नहीं
नहीं नहीं करके भी कुछ ना कुछ कंटेंट तो आपको मिलेगा ही बिकॉज आई एम सो यूज्ड टू अपलोडिंग कंटेंट बट इट विल नॉट बी लाइक एक्सटेंसिव सीरीज बिकॉज हम जब ट्रैवल करते हैं और फिर कंटेंट बनाते बहुत थकान हो जाती है एंड इट्स वेरी चैलेंजिंग. I'm Saduma my cup. The video is going to be so funny and so because मैं सोच सोच के आपका response I'm laughing on what we are shooting for Impulse. जो मैंने और राहिल ने basically नवरात्रि के लिए किया same song but different concept. और ये time पे ना कुछ भी अच्छा trend नहीं हो रहा because हम दशहरा पे गिफ्ट बॉक्स ड्रॉप कर रहे हैं एंड अभी करंटली सब गरबा सॉन्ग्स आर ट्रेंडिंग ऑन इंस्टाग्राम सो वी कांट गेज व्हाट विल ट्रेंड. ओह माय गॉड दिस फाउंडेशन कॉम्बो यॉल इट्स एन एक्सपेंसिव फाउंडेशन कॉम्बो नॉट गोइंग टू लाइ बट इट्स सो गुड. द फेंटी ब्यूटी प्रो फिल्टर ओरिजिनल वाला उनका प्रो फिल्टर मैट एंड डी ऑफ रेवर ग्लो जस्ट मिक्स दीज टू एंड इट्स द बेस्ट कवरेज स्लैश ग्लो स्लैश लॉन्ग वेयरिंग फॉर्मूला एवरीथिंग. लाइक आई नो आप डेली के लिए नहीं यूज कर पाओगे बट इफ यू आर गेटिंग मैरिड दिस सीजन ऑफ यू वांट टू जस्ट ऐड इट टू योर ब्राइडल ट्रूसो इट्स परफेक्ट फॉर एवरी स्किन टाइप. नॉट स्पॉन्सर्ड ऑफ कोर्स डियोर स्पॉन्सर करने लगा उस दिन मैं रेंट के घर में नहीं रह रही होगी बट आई एम जस्ट सेइंग दैट इट्स सो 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 गुड. मैंने खुद ने ऐसी स्टम्बल अपॉन करके डिस्कवर किया उस दिन मैं रैंडमली अपना मेकअप कर रही थी एंड आई जस्ट आई यूजली नेवर मिक्स माई डियोर फाउंडेशन विद एनीथिंग बिकॉज बाई इट सेल्फ ऑल्सो इट्स अ ब्यूटिफुल फाउंडेशन इट्स मीडियम कवरेज it's got glow it's nice overall I don't ever need something mixing but mera fenty abhi expire hoke ja raha hai it's been a long time that I've had the fenty beauty so I was like let's get it over with you know this is my second bottle actually the first bottle I had finished completely main us se mangati hu ki fenty india mein to nahi milta and my shades also in fenty beauty I'm 370 warm and in dior forever glow I'm 4.5 n and both of them perfectly match me independently this is what the foundations look like you don't want it for every day I'm in front of the camera every day so with base products I जो कैमरा पे भी बहुत अच्छे लगते हैं बट आई रियलाइज दैट व्हेन यू इन्वेस्ट इन योर बेस प्रोडक्ट्स यू कैन सी द डिफरेंस इन योर मेकअप. मुझसे ना स्पंज से कंसीलर नहीं ब्लेंड होता आई एम द टू फेस्ड कंसीलर यू गाइज लुक एट दैट कवरेज जस्ट लुक एट दिस अंडर आई इट इज स्टनिंग. ऑल्सो न्यू प्रोडक्ट यू ऑल हैव टू बाय दिस ओके ये तो अफोर्डेबल है सोचना भी मत दो भी बार. आई एम ऑब्सेस्ड विद दीज आर सो so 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 good literally मेरे Huda Beauty Easy Bake को easily मात दे दिया इन्होंने. these are the pack spotlight loose powders and they are doing a pink color so you get a pink shade in the spotlight loose powder which is called pink only. this is what the packaging looks like super super luxe. जिस दिन से I've got it it's stunning like this is the inside of the pink loose powder. from the day I got this I wanted to try it out anyway because मुझे pink loose powder का hype check करना था and I wanted to see how did they do it like how is the formulation and all. मुझे PR में आया था this I got the shade banana and I got the shade translucent also. all the three are amazing. the base formulation is only so good because it's got no flashback it's not heavy it's not cakey whatsoever but the best thing is it's so lightweight and it sets your under eye like अभी मैं लगाऊंगी मेरे under eyes पे आप रात को मेरा makeup देखना my cheeks will be glowy because of the blush and where the oil has to be it's there only my under eyes do not crease with this and that is saying something because mere under eyes bahut jaldi crease ho jate hain. mera Huda Beauty Easy Bake se bhi under eyes crease hota hai and that's a very good baking powder like till now it was my favorite and now this is my like I literally messaged the pack team and I was like what have you done with this this is amazing it's so so good it's gifted but it's not sponsored like they are not paying me to say this I love it actually unka jo mini translucent unhone mujhe bheja tha wo travel size वो मैंने YouTube fanfest में लगाया first time and it gave me serious flashback and I told them that and they were like this translucent does not have flashback ये वाला जो translucent है they have made it like cream based it's not like a cream color it's not white it's not got any white powder look at this baking okay I'm using the shade pink only. Huda ne bhi apna pink wala launch kiya cherry names and I actually really wanted the Givenchy Prism Libre powder which has four pink shades. ek aur hai unke paas jisme green, translucent, banana and pink. you get four in one dip. it's expensive but I think that's so worth your money because you get like four types of powder in one. but jab main Spain gayi thi tab wo out of stock tha. also this packaging is so cool. can you see the dhakkan? they put the stopper in the dhakkan only so you don't need like a disc or something to cover this. you just put aisa
and it stops the powder. It does not leak the powder, so it's very travel friendly. 1195. Dude, it's so worth it. It's so worth the money. Another one of my favorite is the Max Stack mascara. I don't know why this is becoming a makeup favorites video. Just because festive season aara, I feel like all of y'all are shopping during sales and buy these recommendations. They're expensive, but abhi bahut sare sales chal rahe hoge. Don't buy the waterproof wala. Usme aapke 4-5 eyelashes har baar aap lagaoge nikal jayenge. Washable wala hi bahut acha hai. Gives a lot of volume. It's super buildable. In the expensive category, in the affordable, Sky High, L'Oreal, Air Volume, all of that is good. This is the Pack Cosmetics lip liner in the shade Very Berry. Bahut hi thoda lip gloss bacha hai pura maine. खत्म कर लियो बहुत हल्का ग्लॉस है दिस इज नॉट हैवी लिप्स लुकिंग फेस्टिव कहा शूट कर रहा है और मैं एडिटिंग करने की एक्टिंग कर रही हूँ बट मैं एक्चुअली भी एडिटिंग बहुत अच्छा है पानी पिला सकते हैं चलो 7 बज गए टाइम है आप काम का 3, 2, 1 नहीं बहुत जोर का है साथ में थोड़ा बहुत अच्छे से तो स्मूथली स्माइल भी करते हो बोल लेगा हम बात करो तुम क्या की मैं ऊपर अलग अलग ही चल Later. और लंबा इतना नहीं नहीं ये परफेक्ट है पार्टी अभी भाविश ये अब आया ना तो कोई अच्छा लग ये वाला थे मेरे को यहाँ से यहाँ जो हो हाँ वो पे डालना ना तो यहाँ से ले ये आईब्रो रेस से ले इधर से ले मेरे आईब्रोज ऐसे सीजन पार्टी एनर्जी एकदम पायल का परफेक्ट आया देखा क्या देखा एक हाँ बस वो एक बीट है ना राइट के बाद टो के बाद एक बीट आ रही है उससे पहले ही ये कट जाना चाहिए राइट बस परफेक्ट ये हुआ ना एकदम क्वालिटी का मजा आया ज्यादा मजा आया प्लीज जाओ थैंक यू वेरी मच स्मोकी बटर चिकन दे दो भैया Two hours later. Done with a really, really, really long 2 shoot day color आज के बाद पीठ टूट रही है मेरी literally because impulse का launch का भी shoot simultaneously चल रहा है मेरे brand के भी shoot simultaneously चल रहा है festive season में inquiries happen really last minute and deliverables also have to be given really last minute which is why I say festive is super hectic because timelines यू चलते हैं brands के साथ like आज आएगा confirmation email बोलेंगे आज shoot करो आज edit दो ऐसे requirements भी आते हैं and sometimes when the product is good the brand is good You really don't want to let it go because then it's good work going and then I don't want to say no also but sometimes I'm like ना बोल देना चाहिए था नहीं हो पा रहा है हाँ इम्पल्स का आफ्टर हाँ अलाइन दी एडिट इट लुक्स सो ब्यूटिफुल इट्स हिज फर्स्ट टाइम शूटिंग फॉर इम्पल्स तो काफी मुझे माइक्रो डायरेक्ट करना पड़ा रीज रियली नेवर शॉट फॉर इम्पल्स कॉफीज बिफोर फजू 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 I change your mama, change your mama. In my head, I always have a vision of how it has to look, and I always try my best to convey it. But sometimes, even after that, I have to make sure I check everything because once I check everything on shoot, only it's best. Because फिर output देखो और disappointment हो उससे अच्छा तो shoot पे सब check करो. Really, really tired. I actually had plans of going shopping tomorrow, but now I don't want to. I just want to rest. मेरी पीठ दुख रही है मुझे पीठ जाने वाले आ नहीं रहे हैं. I'm just exhausted out of my brains. I feel like I really want. My Saturday not off just work from home I don't want to apply makeup tomorrow I don't feel like doing anything mainly I feel kya hota hai mano mein which you all don't understand like even on Dashera reel some people are like aisa kya hi mahaan kar rahe ho tum sab before to same dikh raha hai tayar ho ke naye outfit pehen rahe ho itna kya hai for some people I just don't have answers but
those lights really tire you, you know. वो जब स्टूडियो लाइटिंग के सामने आप बैठोगे, पहली बार तो गर्मी होती है इतनी स्टूडियो लाइटिंग की वजह से. नो मैटर द एसी यू फील रियली हॉट एंड ऑल्सो इट कॉन्स्टेंटली स्ट्रेन्स योर आई. टूडे वेन द टीम वॉज शूटिंग विथ मी, पायल एंड भावेशा डोंट डू दिस, सो दे वर सो टायर्ड ऑफ जस्ट बींग देयर इन फ्रंट ऑफ द लाइट. इमेजिन दैट इन टू आई डू दिस एवरी डे एंड प्लस मुझे डायरेक्ट भी करना पड़ता है कि कैसा चाहिए फ्रेम ये वो, प्लस चेक करो कि मैच हुआ, फोकस में है, एडिट करो उसके बाद. तो स्क्रीन टाइम एंड लाइट्स टाइम रियली टायर योर आईज. सो एट द एंड ऑफ द डे मोर देन माय बॉडी माय आईज हर्ट सो मच, बट आई डोंट चेक माय फोन इन द नाइट. आई कट ऑफ लाइक एज सून एज वर्क डे इज ओवर. आई एम लाइक बस अभी नो मोर स्क्रीन टाइम फॉर मी. क्वार्टर टू 11 टुडे, वी रैप्ड अप ओनली एट 9:30. गुड नाइट, आई विल सी टुमारो मॉर्निंग. आई थिंक आई एम गोना गो गेट माय नेल्स रिमूव, दे आर हॉरिबल. ते बड़े हो गए, बाहर आ गए, एक नाखून टूट भी गया है. कैसे कैसे मैं चला रही हूँ शूट्स, अब निकाल दूंगी एकदम. मैं सर डिटॉक्स करेंगे हम कल, डिटॉक्स. The next day. Life is really playing games with me. I have no idea what is going on. I was getting ready to go to the mall right now, and in the middle of that, I just got an email from my landlord, and he sent me an eviction notice. एक महीने के अंदर अंदर मुझे ये घर खाली करना पड़ेगा. I have always said that this landlord is a little disconnected. He's in his own world. वो कभी भी कुछ भी नहीं communicate करते. He never like if we have any complaints with the house, if anything is leaking or if the tap is a problem or if the flush is a problem, उसको कुछ भी बोलो, he never replies. And he's like तुम्हारी responsibility है तुम करो, तो हम हमारे पैसे से सब repair work करा लेते. कभी भी he's never communicated. And our lock-in period just got over because last Diwali we moved into this house. And as soon as the lock-in period is over, he sent an eviction notice. The most stupid reason he's added to the mail is कि आप लोगों के पास pet है और आपने हमको बताया नहीं, और इसलिए मुझे pet के charges लग रहे building के. And I'm like both the brokers on both the parties knew that we have a pet. मेरा pet आया था vacant घर देखने के लिए, मैंने broker को call की, he's like हाँ मैम आपको तो बताया था ना कि pet के charges आपको देने पड़ेंगे. तो I'm like I'm ready to give 940 rupees as the charges for the last 1 year of the pet, 1000 रुपए के लिए. I'm ready to give the 940 rupees. How can you just send me an eviction notice and the broker? अब तो लीगली भेज सकता है ना, क्योंकि एक साल हो गया, तो अब उसको भेजना तो भेजेगा. एंड द लैंडलॉर्ड इज सुपर रूड, लाइक ही इज बीन डिस्कनेक्टेड, वो ठीक है. बट जब मैंने उनको कॉल करके बोला कि आप ऐसा कैसे एक महीने के अंदर नोटिस दे सकते हो, एटलीस्ट 2 महीने का, तो ही इज लाइक आई डोंट वांट टू लिसन टू एनीथिंग, आई वांट यू ऑल आउट इन 1 month. आई एम नॉट कंफर्टेबल बेयरिंग द चार्जेस ऑफ द डॉग, नोबडी हैज इन्फॉर्म्ड मी दिस दैट, एंड नाउ ही इज कटिंग माय कॉल. इट्स अ संडे एंड आई हैव जस्ट गॉट एन एविक्शन नोट. ओ माय गॉड, मैं कैसे पूरा संसार उठा. आई शुड बी क्राइंग एंड इनसाइड आई वांट टू, बट आई डोंट वांट टू स्पॉइल माय मेकअप, व्हिच इज व्हाई मैं लिटरली मेकअप कर रही थी जब उनका मेल आया. संडे को व्हाई इज ही मेलिंग मी, व्हाई डू पीपल मेल, ही कैन जस्ट व्हाट्सएप मी, यू नो ही नेवर रिप्लाइज टू माय व्हाट्सएप्स, नेवर. इफ आई सेंड हिम लाइक अ लीकिंग टैप ऑल्सो नथिंग, नो रिप्लाई ओनली. एंड इफ आई टेल हिम कि प्लीज गेट इट रिप्लाई, मेरे घर का लॉक भी मैंने बदलवाया मालूम है, द मेन डोर लॉक. उनको बताया, उन्होंने कुछ जवाब नहीं दिया, लॉक खुल नहीं रहा था. आई टोल्ड माय डैड इज कम, आई थिंक माय डैड इज कम, बिकॉज़ एज सून एज़ गॉट द मेल आई टोल्ड माय फैमिली. वो फोन भी नहीं उठा रहा है, वो नहीं सुनने वाला, उसे मेरा काट रहा है वो फोन. मैंने फोन किया था ना, मैंने बात किया ना, बहुत हार्शली बात किया उसने मेरे से. He's like that and he's always like this only. I called Suman. Now Suman called. I'll speak to him and then get you. मतलब एक महीना नहीं, कम से कम 2 महीने का टाइम देने बोलो उसको. जैकी तो मेरे को बोलता है वो तो कर सकता ना मैडम. कर सकते हैं, अपने को भी मालूम है, 1 month का नोटिस अपन भी दे सकते हैं, खाली कर सकते हैं, वो भी अपने खाली करा सकते हैं, वो क्लॉज रहता ही है. इट्स लाइक अ गेम चल रहा है मालूम मेरी जिंदगी में, कि ये ऐसा बस मैं अपने आप को स्टेबलाइज करने की कोशिश करती हूँ, और एक ऐसा चुपन बाबा ही पलट गया. पैनिक होने की और वो एंजाइटी लेने की जरूरत नहीं. मैं अभी छुट्टी पे जा रही हूँ 10 दिन में जाना, तो ये सब क्या क्या करने का, पैकिंग करके निकालना है घर से. ऐसा थोड़ी उसको बोला है ना, अभी 1 महीना है, 1 महीना 10 दिन के लिए. अपने पास आदमी है, एक दो दिन में खाली हो जाएगा. पहले अपना अरेंजमेंट तो हो गए. 1000 rupees फॉर यू, बट ही नोज व्हाट एन एक्सपेंसिव डॉग यू आर. 1000 rupees तो मैं सांस लेने का लेता हूँ. नो चुप बैठ, कुछ नहीं जा, ऐसा तुम जो प्लानिंग है वो कोई प्लानिंग. मम्मी से आज शॉपिंग जा रही थी मैं, जाना मैं वापस. दलाली नहीं दे रही हूँ रेंटल का किसी और को, बस हुआ मेरे. पर उन लोग ने उसको बोले कैसे नहीं, अब सकता है वो इतना डिस्कनेक्टेड है. वे ही नोज दैट द लॉक इज चेंज, उसको कोई बोलता ही नहीं कुछ भी. उसके पास चाबी भी नहीं अपने घर की, मतलब अपने पास चाबी है उसके घर.
बेटा टेंशन नको ले बोला सब ठीक करेगा इंशाल्लाह एक ही चीज है घर की अच्छी थी गोल्डन आवर वो भी अभी जाएगा बड़े बड़े जैसे ऐसे ही होता है मतलब बैगेज उठा उठा के जोशी कैसा गंदा लगता है जो शट अप मम्मी इतना पैसा नहीं छोड़े तुम्हारे यू आर नो यू शुड हैव लेफ्ट नो ऑल योर गोल्ड एंड डायमंड्स आई विल सेल देन आई विल बी एबल टू पे डाउन पेमेंट आई विल डू हेलो वी बॉट अ हाउस फॉर यू इट वॉज योर चॉइस टू मूव आउट ऑफ द हाउस डोंट पुट द ब्लेम ऑन मी आई रही हूँ तुम्हारे घर पे सब बोरिया बिस्तर उठा के हंस रही हो मेरी बेबसी पे मम्मी मैं हंस नहीं रही हूँ मैं ह्यूमर ला रही हूँ ऐसे ड्राई लाइफ में थोड़ा बहुत Just shut up, तुम्हारी ड्राई लाइफ मेरी लाइफ ड्राई नहीं है तुम एकदम जापान में जैसे लोग दिख रहे थे ना यूनिक्लो का बैग लगा के वैसे ही दिख रही यस फज वी आर होमलेस अगेन ये क्या है बैक ऑफ बीटीएस इंपल्स का बैक ऑफ द सीन्स बिहाइंड द सीन्स होता है बिहाइंड द सीन्स बैक ऑफ द सीन्स एक तो ये झूमर भी मेरे को नहीं पसंद झूमर के साथ जीना पड़ेगा अभी तो कंप्लेन मत चालू कर एक तो हम लोग आसरा दे रहे हैं तो खुश है वर्किंग संडे फॉर मी बट आई हैप्पी अबाउट डूइंग इट एंड जस्ट दैट वन मील डिस्टेबलाइज्ड मी सो मच आई हैव सो मच स्टफ आई हैव सो मच मेकअप मैं कहाँ रखूंगी और घर ढूंढना मुंबई में इजी नहीं है यू ऑल हैड सीन माय स्ट्रगल लास्ट ईयर व्हेन आई स्टार्टेड हाउस हंटिंग लकीली मेरे लास्ट लैंडलॉर्ड वाज लिटरली अ जेम ही वाज द बेस्ट मैन यू वुड एवर मीट ही स्टिल सो स्वीट बिकॉज ही स्टेज इन द सेम बिल्डिंग एज माय पेरेंट्स एंड ही वाज कमिंग टू लिव देयर वी ऑलवेज न्यू दैट वी वुड हैव टू लीव बिकॉज उन्होंने पहले से बता के रखा था कि आई कैन ओनली गिव फॉर 11 मंथ्स बट स्टिल ही एक्सटेंडेड फॉर 15 मंथ्स बिकॉज आई वाज नॉट फाइंडिंग अ हाउस बिकॉज ऑफ माय रिलीजियस स्टेटस एंड बीइंग अ बैचलरेट विद अ डॉग ऑल ऑफ दिस वाज अ क्राइटेरिया जिसकी वजह से घर नहीं मिल रहे थे हमको और बहुत मुश्किल हुआ था टू फाइंड दिस हाउस ऑल्सो हम कितने खुश थे जब ये घर मिला इट वॉज नॉट इवन इन अ लिवेबल कंडीशन आई have changed his bathroom fixtures, have changed the toilets, have painted the house. मैंने कितना काम कराया ये घर में उस उम्मीद से कि 3 साल का agreement था and अभी वो सब पैसा waste. Brokerage भी मैंने 2 महीने की brokerage दी थी because if you make a 3-year agreement, you have to give 2 months का brokerage. I messaged him saying if just that dog thing is a problem, I will pay the pet allowance. Why are you creating such an issue? I don't know अगर उसको buyer मिल गया ये घर के लिए इसलिए because he has put this on the market to sell. So that I'm thinking can be a रीजन की वो हमको बता नहीं रहा है बट ही इज गॉट अ बायो फॉर दिस हाउस एंड ही इज नॉट सेइंग इट आउट लाउड और वो बेच रहा है मतलब तो ही कैन जस्ट लाइक evict actually legally he can remove me with 1 month notice but he's just being so rude about it and 1 mahine ka 2 mahina to you can do na if you've got a buyer also because he's wanted to sell it mujhe bhi offer aaya tha ki khareed lo aap bahut bada bt hua hai the feeling of homelessness is real right now I've cried so much after going to mummy's house main bahut roi hu mera sar dukhne laga hai mera vlog edit karke upload kar edit ho chuka hai editor has sent the final change also to me but I just had to put the locations and dates and everything and put up the vlog this is my sunday night dinner aaj hi sham ho rahi hai this is nashta hab bhi maine diwali ke liye ghar decorate ki thi how will we move everything where will we keep all this you don't have any stress mama will figure everything no shinu मुझे बोले वो लेफ्ट साइड ऑफ द बेड पे उठी और राइट साइड में ये हुआ पूरा लेफ्ट साइड हो रहा मैं मैंने
अभी इंस्टेंट नूडल खाई बट मैंने बाबू जी नहीं नहीं जो देखो जैसा चाहिए तो पतली हो गई है क्यों अपनी लाइफ ऐसी चल रही है ब्रो पूर्णिमा गई तब से सच्ची में ना वो जिस दिन गए उसके दो हफ्ते बाद से खत्म थी मैं अब उन उसके बाद पहली बार मिल रहे हैं ना एक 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 ही बार रोई है तो उसके बाद आज मैं भी रोऊंगी आज अपन साथ में रोएंगे मैं इससे ज्यादा एक्साइटेड हूं बच के दुम देखो तो दुम देखो तूने मेरा दिवाली डेकोर अप्रिशिएट नहीं की पूर्णिमा पूर्णिमा बोलू तो मत दैट हर्ट्स आई एम सॉरी ओ वाओ द फूड लुक्स गुड दिस इज ओ माय गॉड द बाओ हैज बिकम बाउता तो तेरा वो कहां गया क्या कहां गया रामलीला का स्टैंड वो हो गया रामलीला का स्टैंड नवरंगी रास लीला इधर नहीं था इधर था और हो गया वो शूट वो पैकअप हो गया और अभी दिवाली का हमने लगाया वो सेटअप में होंगी वो तो हेल्प बोल तेरे लिए रखेंगे तेरे साथ कोलैब नहीं था बाओ ठंडा हो जाएगा इसलिए बैठो बैठो अपना ही घर समझो बस एक ही महीने की बात है ओ तो ये सुनने आई हूँ मैं देखो आज एविक्शन नोटिस आया है कैसा लग रहा है डिजिटली ज्वाइन करके हमारी पार्टी में हम बिल्कुल आपको लेफ्ट आउट नहीं फील करा रहे पर्पल बाओ फ्रॉम बाओ जी बैंगन बिग बॉस चाहते हैं कि सारा सरोज इसी वक्त अपने सारे सामान के साथ घर के चल जाएंगे ऐसी फीलिंग आ रहा है लिटरली मैं वही सोच रही एक महीने से तेरे साथ बात नहीं है हमारा ट्रॉमा मैच हो गया मैं क्या बताऊँ कि मैं क्या कर रही हूँ जो आप एपिसोड से गुजर चुके हो हमारा शुरू हो रहा है What guidance will you give me? I want to know if I should keep the bathroom mirror for him or no because I removed his mirrors but I put IKEA and it's so expensive. Deposit तो नहीं काटेगा हाँ मैं अपना निकाल के लेके जाऊंगी तो मेरे को लगता है वो डिपॉजिट से उसके पास तो बेड भी था ना मैंने बेड भी डिसमेंटल करके ये वाला बेड मैं तो सोची थी तीन साल बाद मैं भी अपना घर खरीदूंगी तो रिक्वेस्ट नहीं कर सकते मैंने कितना रिक्वेस्ट अरे ब्रो ही इज कटिंग माई गॉड ही इज बींग वेरी रूड टू माई डैड ही इज लाइक नहीं आपको बोला ना मेरे को ऐसा लग रहा है उसको बायर मिला है ही इज नॉट गिविंग द रीजनिंग है ना फर्जू के नाम पे हॉलीवुड का बिल फाट रहा है हाँ इधर कितने का बेचना चाहते हैं मालूम है वो 2.15 खुद ही रहना सर चार धंधे चलाने पड़ेंगे हर एक में एक एक कुछ ना कुछ जिंदगी क्या खराब हो जाए बोलता है 2.15 मेरे माँ बाप ने 2.15 नहीं दिए थे 053 का पिन कोड उसको मिला होगा फिर है ना डेफिनेटली एक साल से उसको फर्ज का पेट चार्जेस लग रहा था उसको अभी देखा गया एग्जैक्टली माय पॉइंट एंड 940 रुपीस के लिए कोई इंसान ऐसा नहीं करेगा क्योंकि वो अभी कॉलेज में अब वो काम नहीं करती तो वो काम नहीं करती अभी अभी जॉब मिली है शादी का भी थोड़ा थोड़ा स्कोप लग रहा है एंड मेरा नहीं मेरा नहीं तुम दोनों में चेक कर रहा है ना वो लाइक वेयर हैव आई बीन कॉन्टेक्स्ट के बिना बोल के तेरे पत्ती को मैं उधर पानी का प्रॉब्लम रोज सोचती हूँ जो 7 से 10 उठ जाता है तेरा दे ईमेल आईडी अभी वी नीड योर फुल अटेंशन पूजा What is this behavior? You can't talk to me like that. Pick up the dustbin. Kaun karta hai sir? Big boss. 1 hour later. So that's why I'm asking you. Your sister, has she bought the house later on? My little miss broker. I'm having hot chocolate and Mahi is fixing me up a new house. Yes, Mahi, I'm now your ex-neighbor. The only good thing this house gave me was you. And now that'll be not gone. No, what do you mean? I already cried. She'll be away from me, so what is left in her? I'll still be in the area. You'll just have to make effort. Be in the radius. I will. This is the same instruction my mother gives me. Do not cross.
Do not cross our boundaries. Don't go to the other side. I said shifting with Sara again. Oh, so, God. Hi, guys. Welcome to my new apartment. Not like it just happened. You will have to help me pack up my life. And no, I'm not. Now you have to help. I'll stay with your feet. What will you tell my amazing owner who is just like, get out for my last vacation packing and then pack up for good? It feels so wrong. I'm literally drinking hot chocolate like a child and trying to not stress. Much later. I was crying all evening. No, but you, our mama was crying, right? Because we did not have a house guarantee. But then when I came to know, my friend ka bhi same situation chal raha hai ek mahine se. Isiliye wo mujhse ek mahine se nahi mili. I don't know if I mentioned in my vlog, Tamanna mujhe Japan se aane ke baad bilkul nahi mili. She's a girl who, even when she's in problem, she will narrate her problem like to the T to us. Like, she has to tell us everything, tabhi jaake usko sukoon milta hai. Aur wo mujhse baat bhi nahi kari thi. I was like, this problem is really big. Ki wo bilkul वेंट नहीं करी एंड शी वाज लाइक मैं आऊंगी एक दिन चैन से सब बताऊंगी एंड लिटरली शी केम टुडे एंड आज ही मुझे भी नोटिस पीरियड मिला एंड शी वाज लाइक तुझे अब भी मिला मैं तो एक महीने से सेम ही ट्रैक पे हूं चार दिन में मुझे शिफ्ट करना है एंड आई बिन चलेगा आई एम गेटिंग एविक्टेड शी वाज लाइक एविक्टेड क्या कर रही है नोटिस पीरियड है मुंबई है तो मिल जाएगा घर टेंशन मत ले शी इज इन द सेम बोट एज मी इनफैक्ट हर बोट हैज ऑलरेडी सेल्ड बट वो घर में 2 साल रही है मेरा तो 1 ही साल हुआ है शी हैड मूव्ड इनटू दैट हाउस व्हेन आई हैड मूव्ड इनटू द मम्मी के बिल्डिंग में जो मैंने फर्स्ट घर रेंट पे ली थी दैट टाइम शी हैड मूव्ड बिकॉज आई रिमेम्बर तभी हम लोगों ने कुछ तो फर्नीचर एक दूसरे का एक्सचेंज किए थे तो तभी उसने वो घर में मूव हुई थी तो वो 2 साल रह चुकी है उधर और मेरा दूसरा घर है तो मैं भी 2 साल इंडिविजुअली रेंट पे रह चुकी हूँ बट आई ऑन नोटिस पीरियड ओवर यू एंड नाउ वी नीड टू डू हाउस हंटिंग ऑल ओवर अगेन तो मैंने अपने एजेंट्स को मैसेज किया नॉट द सेम एजेंट हू गॉट मी दिस हाउस फजस बाकिंग जब मैं आप लोग से बात करती हूँ फज ऐसा एकदम नाराज हो जाता है कि मम्मी अब मेरे से नहीं बात कर रहा नीनी टाइम नाउ चलो गुड बॉय माशाल्लाह से मेरे पास फिर भी मुंबई में घर है ऐसा नहीं है कि आई एम होमलेस आई हैव माय पेरेंट्स हाउस सो आई कैन मूव देयर बट दिस मंथ ओनली पर्टिकुलरली सबरीनाज इन लॉज आर गोइंग टू US टू मीट देयर डॉटर सबीना विल नॉट हैव एनीबॉडी टू टेक केयर ऑफ ईशान उसके घर पे बिकॉज शी गोज टू वर्क सो शी इज ऑल्सो गोइंग टू कम टू स्टे विद मम्मी पापा एंड शी इज गोना टेक दैट रूम तो उसका भी सामान होगा ईशान का भी सामान होगा तो मैं अपना सामान जाके उधर नहीं लाइक यही महीने में सब क्यों दैट्स व्हाई आई एम जस्ट रिक्वेस्टिंग द लैंडलॉर्ड दैट आप 2 महीना कर दो उसके लिए पापा ने उनको कॉल किया दैट आल्सो ही इज नॉट लिसनिंग ही इज जस्ट लाइक आप 1 महीने में वेकेट कर दो आई डोंट वांट टू लिसन टू एनीथिंग दिस इज हाउ ही स्पोक टू माय फादर कि आई डोंट वांट टू लिसन टू एनीथिंग 1 month इज 1 month व्हेनेवर यू वांट यू विल गेट योर सिक्योरिटी डिपॉजिट 2 लाख का डिपॉजिट देके रखा है उसको आपको मिल जाएगा आप खाली कर दो एंड जो स्टेट में आपको दिया था वही स्टेट में दे दो उससे काफी बेहतर स्टेट में हम वापस देंगे बट आप प्लीज 1 का 2 महीने तो कहते ही इज लाइक नो दैट इज द मेन बीटी जो हो रहा है मुझे आज कि मैं 1 महीने के अंदर दूसरा घर ढूंढू सब सामान डालू और मेरे एक ट्रिप बुक्ड है ये 1 ही महीने में और दिवाली का टाइम है तो मेरी दिवाली पे मस्त दिवाला निकल रहा है आई जस्ट व्लॉग एवरीथिंग इवन माई वल्नरेबल मोमेंट्स बिकॉज सच इज लाइफ इट्स नॉट roses the minute the rose ka one petal starts blooming the thorn starts poking you from the bottom and you're like all over again anyway I'm gonna ninni town now because tomorrow's Monday and we need to hustle with sir because naya rent bharna aur abhi rent market to kya mashallah appreciate hua hai na ki abhi jo 55,000 bhar rahe the uska aaram se 80-90 lakh tak ka rent aane wala hai I'm mentally prepared for it like rent market is booming and how the next day ठीक है मैं 25 तारीख को आ रहा हूँ मैं सुमन को ऑफिस में जाता हूँ बात करके और आपको पूरा डिटेल में बात करके उसी दिन लड़की कर लेंगे ठीक है वो गाँव गया है ब्रोकर ओके ओनर तो बोल रहा है 22 को तुम खाली करो मैं उसको ओनर को बोली कि मेरे को 12 से पहले ही खाली करके दे वरना तो 1 और महीने का रेंट चढ़ाएगा तो मेरे को जैकी बोलता है वो 1 और महीने का नहीं लेगा 10 दिन का ही लेगा अगर आप 10 दिन एक्स्ट्रा रहोगे बट है अपने पास कोई लीड घर के फिर अभी जा रही हूँ मैंने एजेंट को बोली 12 बजे मिलने मेरे को दूसरे एजेंट इन एंड अराउंड अगर कोई थोड़ी ओल्ड बिल्डिंग है जहाँ पे इतना वापस इसी इंस्टॉलेशन फीस भरो ब्रोकरेज भरो एंडिंग द व्लॉग राइट हियर बिकॉज़ अब मैं जा रही हूँ नया घर ढूंढने के लिए लेट्स सी आई विल ट्राई टू व्लॉग दिस प्रोसेस ऑल्सो बट आई हैव लाइक अ कपल ऑफ हाउसेज शॉर्ट लिस्टेड बिकॉज मैं जनरली भी बहुत ज्यादा घर ढूंढती रहती थी बिकॉज आई यूज टू नॉट लाइक दिस हाउस आई वॉज नॉट वेरी फॉन्ड ऑफ दिस हाउस सिंस आई मूव्ड इनटू दिस हाउस इट वॉज लाइक अ टेम्पररी अरेंजमेंट जस्ट बिकॉज तब हमको कुछ नहीं मिल रहा था एंड अंकल को वो पुराना घर वापस चाहिए था ये घर छोटे समय आई विल नॉट क्राई आई एम टेलिंग यू पर्सनली आई एम नॉट अटैच्ड टू दिस हाउस एट ऑल बिकॉज ऑफ द ओनर
मुझे अच्छे लोग पसंद है जब इंसान अच्छा नहीं हो. दिस इज योर हाउस टिल इट्स नॉट गोइंग टू बी एनीमोर. पर तो समझ में भी नहीं आता उसको, जा डाल दो बेचारा बच्चा मेरा ढाल लेता. I'll see you in the next one and I really don't know क्या if I'm going to be house hunting or I'm going to be on a vacation because I have a vacation booked for next week. I mean, life is giving me lemons, I might as well make lemonade with it right first. And sip it on a beach. I need this beach vacation. I feel like अभी ये house hunting situation में एक बार घुस गया ना, तो this might just be the last travel with Sara you will get till we move into the new house. For this video, Sara's for shout goes to Keshvi Keralia. Thank you so much for watching and supporting my channel. If you want to be part of next video, Sara's for shout, you know what to do. Subscribe button, bell icon right next to you. Also leave a comment down below saying hashtag Sara Squad and chance for my next video, Sara Squad shout. I will see you guys very soon in another video. Bye guys, love you.